क्या आपने कभी 10 मिनट में जमीन पर पहुंचने वाली बारिश का अनुभव किया है? अमेज़न जंगल में आपका स्वागत है। यह जंगल इतना बड़ा है कि यूनाइटेड किंगडम जैसे 20 देश आसानी से समा जाएंगे। यह जंगल 55 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, जो कि ग्रीन एनाकोंडा जैसे खतरनाक जानवरों का घर है। हम जो सांस लेते हैं उसका 20% हिस्सा अमेज़न जंगल से ही आता है। साल भर बारिश होती रहती है। यह जंगल इतना घना है कि बारिश की बूंदों को जमीन पर गिरने में 10 मिनट लग जाता है।